एक सुनहरी सुबह छोटा गोलू खुशी खुशी जंगल में टहल रहा था। चलते चलते गोलू ने झाड़ियों के पीछे एक पुराना मंदिर देखा। मंदिर में एक बड़ी सुनहरी घंटी धूप में चमक रही थी। गोलू ने सूंड बढ़ाकर घंटी बजाई, डिंग, और अचानक सामने ढेर सारे केले आ गए। फिर उसने घंटी बजाई, आसमान में इंद्रधनुष छा गया। तितलियां उड़ने लगीं और जंगल हंसी से भर गया। गोलू ने मुस्कुराकर आंखें बंद की। उसने कहा, मैं चाहता हूं सब हमेशा खुश रहें। घंटी तेजी से चमकी, पूरा मंदिर सुनहरी रोशनी से भर गया।